अरे यार ये बताओ, प्रेम किससे कहते हैं? प्रेम किसे कहते हैं? अरे तबीयत एक की खराब हो और चेहरे दोनों के बीमार नजर आए, बस उसे ही प्रेम कहते हैं। अरे यार ये बताओ, प्रेम किससे कहते हैं? प्रेम किसे कहते हैं? अरे तबीयत एक की खराब हो और चेहरे दोनों के बीमार नजर आए, बस उसे ही प्रेम कहते हैं।